चलिए दोस्तों, मैं आज आपको काढ़ा बनाना बताऊंगी। इसमें हम ये वाले स्टील के 2 गिलास पानी लेंगे। ये 500 ml पानी है। इसमें हम दालचीनी डालेंगे, इतना बड़ा दालचीनी लेंगे टुकड़ा। ये इम्यूनिटी बूस्टर है जो अभी हमें सर्दी खांसी कोरोना से बचाव करेगा। ऐसे इसके पीसेस करके डाल देंगे। ये मैंने 8 तुलसी के पत्ते लिए हैं, हमें सर्दी खांसी से बचाता है। वैसे भी हम नॉर्मल में भी सर्दी खांसी में ये काढ़ा लेते हैं तो बहुत फ़ायदा करता है, और बार बार मौसम चेंज होता है तो हमें काढ़ा ले लेना चाहिए। ये मैंने अदरक लिया है कद्दूकस करके, इसमें ये अदरक डाल देंगे अपना, एक छोटा टुकड़ा है। ये 3 लौंग हैं, और ये 8 काली मिर्ची हैं। ये 3 लौंग और 8 काली मिर्ची, इनको हम कूट के इसमें डालेंगे, साबुत नहीं डालेंगे। देखिए हमने कूट लिया है, डाल देंगे। ये आधी चम्मच मैंने मुलैठी पाउडर लिया है, ये भी सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदेमंद है। इतना गुड़ लिया है मैंने, आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। यदि आपके पास गुड़ अवेलेबल नहीं है, मिश्री है, तो इसकी जगह आप मिश्री भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे, इसमें ताज़ा हल्दी भी डाल सकते हैं आप। इसमें ये सब चीज़ें डालना ज़रूरी हैं, जिससे हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, सर्दी खांसी से हमारी रक्षा होगी। मौसम चेंज होता है तो हर किसी को सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। यदि हम नियमित रूप से ये 2 टाइम ये चाय के जैसे सिप कर करके 1 कप काढ़ा लेंगे, आधा आधा कप आप 2 टाइम लेंगे तो आपको फ़ायदा करेगा। रात को तो सोते समय आप ये काढ़ा लें, बहुत फ़ायदा करेगा। अब हम इस काढ़े को आधा होने तक खौलाएंगे। इसमें खौली आ गई है, इसे हम सिम पे ही पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, जस्ट आधा हो गया हमारा काढ़ा। अब हम इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। बस इसमें एक खौली और लेंगे और हम इसे बंद कर देंगे। फिर इसके बाद हम इस काढ़े को छान लेंगे, और हम इसे कभी भी पी सकते हैं। सुबह शाम 2 टाइम ले सकते हैं, 2 टाइम नहीं ले सकते आप तो 1 टाइम ले सकते हैं। अब हम इसे छान लेंगे। ये देखिए दोस्तों, 2 गिलास काढ़ा बना है इससे। ये कांच के गिलास है, इसलिए 2 गिलास है। दोस्तों आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी, और ये आप सर्दी खांसी के अलावा आप रोज़ भी ले सकते हैं। कोरोना में चूँकि हमें इम्यूनिटी बूस्टर की ज़रूरत है, तो ये बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है। ये मैं और मेरे हस्बैंड डेली लेते हैं, सुबह शाम। रात को सोते समय ज़रूर पिएं, और ये ध्यान रखें कि आधा कप लें और उसे भी सिप सिप करके पिएं। जैसे अपन चाय पीते वैसे सिप करके पिएं, गरम गरम काढ़े को सिप करके पिएं। दोस्तों आप बताइए मुझे कमेंट में मेरी रेसिपी कैसी लगी, और ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।
और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।